अगर आपकी कार में ब्रेक लगाते समय आवाज आ रही है तो ये 4 रीजंस हो सकते हैं। नंबर 1 और सबसे कॉमन रीजन, जब ब्रेक पैड और ब्रेक डिस्क के बीच में डस्ट आ जाती है तो भी ब्रेक पैड आवाज करने लग जाते हैं। नंबर 2, जब ब्रेक पैड पूरी तरह से खत्म हो जाएंगे, लेदर खत्म हो जाएगा और केवल मेटल पे आ जाएगा, उस टाइम भी ब्रेक लगाएंगे तो आवाज करेगी। नंबर 3, ब्रेक कैलिपर पिन अगर खराब होगी, ड्राई होगी और उसमें मूवमेंट ढंग से नहीं होगा तो भी ब्रेक लगाते समय ब्रेक आवाज करेगी। नंबर 4, जब आप लोकल ब्रेक पैड इस्तेमाल करते हैं तो उसमें लेदर की क्वालिटी अच्छी नहीं होती, उस कंडीशन में ब्रेक लगाते समय ब्रेक से आवाज आती है। ये था 100 डेज 100 कार टिप्स का 18th वीडियो। इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो करना मत भूलिए।